हेलो फ्रेंड्स, देसी फूड में आपका स्वागत है। दोस्तों आइए आज दम आलू मसाला बनाना सीखते हैं। तो दोस्तों आइए देख लेते हैं हमें क्या क्या चीज़ें चाहिए। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो आइए देख लेते हैं हमें क्या क्या चीज़ें चाहिए। दोस्तों मैंने ये आलू लिए हैं, मैंने छोटे साइज़ में आलू लिए हैं और मैंने उबाल लिया है इनको। करीबन ये आलू हमारे 70% तक पके हुए हैं। और देख लेते हैं दोस्तों, ये मैंने 3 मीडियम साइज में टमाटर लिए हैं, मिक्स कर लिया है। 3 मीडियम साइज में प्याज है, ये हरा प्याज है, ये उसके पत्ते हैं हरे प्याज के। और ये धनिया है, ये लहसुन अदरक मैंने कद्दूकस किया हुआ है। खड़े मसाले में देख लेते हैं, ये छोटी इलायची है, लौंग है, काली मिर्च है, बड़ी इलायची है, ये दालचीनी है और ये मैंने जीरा लिया है। ये धनिया है, साबुत धनिया है, 2 तेजपत्ते के पत्ते हैं और 1 लाल मिर्च है और 3 हरी मिर्च ली है मैंने। मसाले में देखते हैं, ये लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और ये जीरा पाउडर, ये चारों चीज़ें 1-1 चम्मच ली है। और ये कसूरी मेथी है, आधे चम्मच ली है मैंने, हथेलियों के बीच में क्रश कर लिया है। आधे चम्मच मैंने गरम मसाला लिया है, आधा चम्मच बाद में और हम ऐड कर लेंगे गरम मसाला। तो आइए शुरू करते हैं दम आलू मसाला बनाना। तो आइए दोस्तों, मैंने एक कढ़ाई में 2 चम्मच मैंने सरसों का तेल ऐड किया है। तो तेल को हम गरम होने देते हैं। दोस्तों तेल हमारा गरम हो गया है तो सबसे पहले हम इसमें जीरा ऐड कर लेंगे। फिर ये लाल मिर्च बीच में से हम तोड़ लेंगे, ऐड कर देंगे। जो हमने हरी मिर्च ली हुई है वो भी हम इसमें ऐड कर लेंगे। ये तेज पत्ते के पत्ते भी ऐड कर लेंगे, खड़े मसाले भी ऐड कर लेंगे, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, दालचीनी, ये सारी चीज़ें जो भी ली थी हमने। और ये साबुत धनिया है वो भी हम इसमें ऐड कर लेंगे। 1 मिनट के लिए हम फ्राई कर लेते हैं। 1 मिनट के बाद हम इसमें ये प्याज ऐड कर लेंगे और प्याज को लाइट पिंक होने तक हम भून लेंगे। करीब इसमें 3 से 4 मिनट का टाइम लग सकता है। दोस्तों 3 मिनट मीडियम फ्लेम पे प्याज को पकाने के बाद हम इसमें ये लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड कर लेंगे। मैंने 1.5 चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट बनाया है, कद्दूकस कर लिया है। तो 1 मिनट तक के लिए हम फ्राई कर लेते हैं प्याज के साथ में। फिर उसके बाद हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। टमाटर की जो प्यूरी हमने बनाई है वो मसालों के 2 से 3 मिनट भूनने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे। दोस्तों लहसुन अदरक को भूनते हुए 1 मिनट हो गए हैं और ये अब हम मसाले ऐड कर लेंगे। तो आप देख लीजिए फिर से, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, कसूरी मेथी और ये गरम मसाला आधा चम्मच लिया है। तो आइए मसाले हम 2 मिनट के लिए भून लेते हैं। दोस्तों मसाले को भूनते हुए 2 मिनट हो गए हैं। तो अब हम टमाटो प्यूरी ऐड कर लेते हैं इसमें और थोड़ा सा मैं नमक यहाँ पे ऐड करूँगा। दोस्तों आप नमक और मिर्च अपने टेस्ट के अनुसार ही ऐड करें। तो आइए इसमें मैं थोड़ा सा पानी, 2 चम्मच के बराबर पानी ऐड कर देता हूँ और अच्छे से हम मिक्स करके 5 से 6 मिनट तक के लिए मसाले को अच्छे से पका लेते हैं। दोस्तों 2 छोटे चम्मच मैंने इसमें पानी ऐड कर लिया है और अच्छी तरीके से टमाटो को मसाले में मिक्स कर लेंगे और ढक्कन ढककर हम 7 से 8 मिनट तक के लिए पका लेंगे। बीच बीच में हम ढक्कन हटाकर और 2-3 बार चला भी लेंगे। दोस्तों मसाले को भूनते हुए 6 मिनट हो गए हैं। तो अब हम इसमें ये प्याज ऐड कर लेंगे। जो ग्रीन अनियन हमने लिए थे वो ऐड कर लेंगे, हम पत्ते भी ऐड कर लेंगे और मिक्स करके अच्छे से 2 मिनट तक के लिए हम फ्राई कर लेंगे। दोस्तों ये प्याज और प्याज के पत्ते मैं लास्ट में ऐड कर रहा हूँ बाद में, क्योंकि मैं क्रिस्पी रखना चाहता हूँ। ये जो ग्रीन अनियन है मैं उनको क्रिस्पी रखना चाहता हूँ। तो आइए मसाले में 2 मिनट के लिए हम फ्राई कर लेते हैं। दोस्तों ग्रीन अनियन को पकते हुए 2 मिनट हो गए हैं। तो अब हम आलू ऐड कर लेते हैं। जो हमने अब आलू उबाल रखे हैं उनको हम इस तरीके से छेद कर लेना है 2 से 3 जगह पे। बीच बीच में आप छेद कर लीजिए अलग अलग जगह पे, ताकि नमक और मसाले अच्छी तरीके से आलू के अंदर चले जाएं।
तो मैं सारे आलू में इस तरीके से मैंने छेद कर लिए हैं 3 से 4 जगह पे। तो आइए आलू को हम ऐड कर लेते हैं और मसालों में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दोस्तों आलू को इस तरीके से मसाले में अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है और मीडियम फ्लेम पे ही हम अभी 3 से 4 मिनट तक के लिए मसालों के साथ में आलू को भी हम अच्छी तरीके से पका लेते हैं। तो आइए मैं ढक्कन ढक कर और 4 मिनट तक पका लेता हूं। तो 4 मिनट तक वेट करते हैं। दोस्तों आलू को पकते हुए 4 मिनट हो गए हैं मसाले में ऐड करने के बाद। तो आइए इसमें हम स्वाद के अनुसार अभी नमक ऐड कर लेते हैं और उसके बाद हम इसमें 2 मिनट के बाद इसमें हम पानी ऐड करेंगे। 2 मिनट और हम ऐसे पका लेते हैं मसालों के साथ में। दोस्तों नमक ऐड करने के बाद 2 मिनट हो गए हैं। तो अब इसमें हम पानी ऐड कर लेते हैं। मैंने इसमें आधा कप से थोड़ा सा ज़्यादा पानी ऐड किया है। मसाला दम आलू है तो इसमें पानी थोड़ा सा कम ही डालेगा दोस्तों। तो मैंने अभी आधा कप से थोड़ा सा ज़्यादा पानी डाला है। तो आइए हम ढक्कन ढक कर 3 से 4 मिनट तक के लिए मीडियम फ्लेम पे ही पका लेंगे। दोस्तों ढक्कन ढकने से पहले हम इसमें आधा चम्मच गरम मसाला और ऐड कर लेंगे। पहले हमने आधे चम्मच गरम मसाला ऐड किया था। तो आइए हम 3 से 4 मिनट तक के लिए ढक्कन ढककर पका लेते हैं। दोस्तों देखिए पानी ऐड करने के बाद करीब पकते हुए हमारे ये दम आलू मसाले को 5 मिनट हो गए हैं और ये बनकर बिल्कुल रेडी है। आप देख पा रहे हैं बिल्कुल मसालेदार दम आलू रेडी है। तो मैं इसमें अभी धनिया पत्ता ऐड कर देता हूँ और फिर मैं आपको सर्व करने के हिसाब से निकाल कर और दिखा देता हूँ। देखिए दोस्तों ये दम आलू मसाला बनकर रेडी है। आप देख पा रहे हैं बहुत ही टेस्टी और यम्मी दम आलू हमारा ये बनकर रेडी है और आप आसानी से इस तरीके से दम आलू मसाला घर पर आसानी से बना पाएंगे। दोस्तों मुझे उम्मीद है आपको ये दम आलू मसाला की रेसिपी पसंद आई होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, कमेंट्स करें, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा दोस्तों। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।